नमस्कार साथियों, मैं एडवोकेट सनानी कुलदीप मिश्रा आपके बीच में लेके आया हूँ वीडियो। ये आप एक पीछे गाय देख रहे हैं जो लंपी वायरस का चपेट में आ चुकी है। तो साथियों, आप लोग भी लंपी वायरस की चपेट में आए हुए आवारा पशु जो बेजुबान हैं उनकी आवाज़ बने, अपने अपने क्षेत्र की समस्या को आवाज़ को बुलंद करें और एकजुट हो जाएं और इस समस्या को ऊपर तक पहुंचाएं, जैसे कि ये उत्तर प्रदेश सरकार के कान में आवाज़ पहुंचे और ये लंपी के चपेट में आए हुए बेजुबान पशुओं की मदद हो सके। हम लोग गाय को माता कहते हैं, आवारा पशु को काफ़ी सम्मान करते हैं, परंतु इस तरीके से लंपी वायरस की चपेट में आए हुए जानवरों को देखने के बाद हृदय में अत्यंत पीड़ा होती है। आप लोग से आह्वान करता हूं कि आप लोग भी अपनी आवाज़ को बुलंद करें और भारत सरकार की आवाज़ बने और बेजुबान पशुओं की आवाज़ बने। धन्यवाद साथियों।